भारत भुमी की समरुद्ध सांस्कृतिक और एतिहासिक विरासत हमारी अमुल्य धरोहर है। राश्ट्रिय धरोहरो तथा एतिहासिक स्थलों का निर्माण तथा नवी करण किया है। ताकि हमारी नई और आने वाली पीडियां उनसे प्रेणा ले सके। जहां अंग्रेज हुकूमत ने शताबदी पहले क्रूरता और बरबरता की सारी हदें पार कर दी थी। जलियावाला बाग राश्ट्रिय समारक का नवी करित परिसर देश के शहीदों के बलिदान से जुड़े इस धल को सम्मान और समवेदना की अनुभूती के साथ पुनह स्थापित करता है। शहीदों को अर्पित यह समारक उन सभी देशवासियों के बलिदान की याद ताजा करता है जिनोंने भारत की आजादी के संगर्ष में अपना महत्वपून योगदान दिया। इस एतिहासिक समारक की अनुभूती की शुरुवात होती है। प्रवेश द्वार पर शहीद उधम सिंग की प्रतिमा से। यहाँ से आगे बढ़ते हुए हेरिटेज एली में आप अनुभू करेंगे 1919 की बैसाखी के उत्सव में शामिल हुए लोगों के हर्शोलास का। प्रांगण में स्थापित जलकुंड शहीदों को अरपित श्रधान जली को निरंतर अभिव्यक्त करता है। इसके आगे पहली गैलरी पंजाब के सम्रुद्ध इतिहास और अंग्रेजों के खिलाफ पंजाब के लोगों द्वारा देश-विदेश में हुए आंदोलनों का वरणन करती है। दूसरी गैलरी प्रतम विश्वयुद्ध के दौरान अंग्रेजों द्वारा पंजाब का शोशन, रॉलेट एक्ट के निश्ठूर काले कानून का विरोध और हत्याकांड के पूर्व हुए घटना चक्र का उल्लेक करती है साथ ही यह गैलरी उस निर्मम नर्सुंहार की एक जीवन्त अनुभूती भी कराती है गोलियों से बचने की आकरी उमीद यह शहीदी कुवां उन मासूमों की असहाय चीखों को आज भी अपनी गहराईयों में समेटे हुए है शहीदी के इस स्मरण के बाद तीसरी गैलरी उस निर्दई हत्याकान के बाद समस्त देशवासियों की एक जुट्टा को अभिव्यक्त करती है बेगुनाहों के जिस्मों को भेट कर निकली वो गोलिया आज भी बाग की दीवारों में निशान के रूप में अंकित है चौथी गैलरी जनरल डायर के इस निर्मम कतलियाम से प्रभावित हुए उधम सिंग व भगत सिंग जैसे अनेक क्रांतिकार्यों को समरपित है जिन्होंने भारत के स्वतंतरता संगराम में एक नई आग प्रजवलित कर दी थी शहीदी समारक, मोक्षस्थल, अमर्जोद और आधोनिक टक्निक से सुसजित साउंड और लाइट शो जैसे समावेश यहां हुए शहीदों को श्रद्धानजली अरपन करते हैं गरीमा और पवित्रता के प्रतीक इस बाग का नविकृत परिसर सभी विजिटर्स को देश प्रेम, समवेदना एवं वलिदान की भानाओं के साथ जोड़ेगा और प्रेना देगा झाल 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 झाल